एक बूढ़ा किसान भूख और प्यास से टूट चुका है। सूखी जमीन पर बैठा है। अचानक एक सफेद कबूतर आता है। वो खेत का चक्कर लगाता है, फिर एक छोटा पौधा लाकर मिट्टी में लगा देता है। कबूतर पेड़ के चारों ओर की मिट्टी को सुंदर तरीके से सजा देता है। तभी आसमान से बरसात शुरू होती है। सूखी जमीन हरी हो जाती है। किसान मुस्कुराता है, आंखों में आंसू, और कबूतर उड़ जाता है खुले आसमान में। थोड़ी सी मोहब्बत सब कुछ बदल सकती है। अगर दिल छू गया हो तो सब्सक्राइब जरूर करो।